जाड़े की सर्द सुबह थी। एक बूढ़ा पेड़ ठंड से कांप रहा था। उसकी सारी पत्तियां झड़ चुकी थीं। कोई उसका हाल पूछने वाला नहीं था। तभी एक छोटी सी चिड़िया आई। वो रोज उस पेड़ की एक सूखी टहनी पर बैठती, अपनी छोटी चोंच से धूप की दिशा में पंख फैलाकर उस टहनी को गरमाने की कोशिश करती। एक दिन हवा ने पूछा, तू अकेली क्या कर लेगी? चिड़िया बोली, शायद मैं बहुत कुछ न कर सकूं, लेकिन जब कोई अकेला होता है तो थोड़ी सी गर्माहट भी बहुत होती है। सीख: सच्चा प्रेम और छोटी छोटी कोशिशें कभी बेकार नहीं जाती।